الرحمن الرحيم روي عن جابر بن عبد الله الأنصاري عن فاطمة الزهراء عليها السلام بنت رسول الله قال سمعت فاطمة عنها قالت دخل علي أبي رسول الله في بعض الأيام فقال السلام عليك يا فاطمة فقلت عليك السلام قال إني عجت في بدني زعفا فقلت له أعيذك بالله يا أبتاه من الزعف فقال يا فاطمة أيتيني بالكساء اليماني فغطيني به فأعطيته بالكساء اليماني فغطيته به فاصرف عنه إليه وإذا وجهه يتلاعله كأنه البدر في ليلة تمامه وكماله اللهم صل على محمد وآل محمد فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسن قد أقبلها وقال السلام عليك يا أمه فقلت عليك السلام يا قرة عيني وثمرة فؤادي فقال يا أمه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله وقلت نعم إن جدك تحت الكساء فأقبله حسن نحو الكساء فقال السلام عليك يا جده يا رسول الله أتأمرني أن أدخل معك تحت الكساء قال وعليك السلام يا ولدي ويا صاحب حوض قد أذنت لك فدخل معه تحت الكساء فما كانت إلا ساعة واذا بولدي الحسين قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت وعليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني وثمرة فؤادي فقال لي يا أمه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله فقلت نعم إن جدك وأخاك تحت الكساء فصنع الحسين نحو الكساء وقال السلام عليك يا جد والسلام عليك يا من اختاره الله أتعذن لي أن أدخل معكما تحت الكساء فقال وعليك السلام يا ولدي ويا شافع أمتي قد أذنت لك فدخل معهما تحت الكساء فأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب فقال السلام عليك يا بنت رسول الله فقلت عليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين فقال يا فاطمة إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة أخي وابن عمي رسول الله فقلت نعم ها هو ما ولديك تحت الكساء فأول علي نهو الكساء وقال السلام عليك يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء قال له عليك السلام يا أخي ويا وصي وخليفتي وصاحب لبائي قد أذنت لك فدخل علي تحت الكساء ثم أتيت نهو الكساء وقلت السلام عليك يا أبتاه يا رسول الله أتعظن لي أن أكون معكم تحت الكساء قال وعليك السلام قال وعليك السلام يا بنتي ويا بلعتي قد أذنت لك فدخلت تحت الكساء فلما اكتملنا جميعا تحت الكساء أخذ برسول الله بطرف الكساء وأومع بيده اليمنى إلى السماء وقال اللهم إن هؤلاء أهل بيتي وخاصتي وأمتي لهمهم لهمي ودمهم دمي يعلمني ما يعلمهم ويحزنني ما يحزنهم أنا هرب لمن حاربهم وظلم لمن ظلمهم وعدو لمن أعداهم ومحب لمن أحبهم إنهم مني وأنا منهم واجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم معذبا هم وجسا وطهرهم تطهيرا. الله
مبنية ولا أرضا مدية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيئة ولا فلكا يدور ولا بهوا يجري ولا فلكا يفري إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء فقال الأمين جبريل يا رب ومن تحت الكساء فقال عز وجل لهم أهل بيت النبوة ومعدن الرسالة هم فاطمة وأبوها وبعلها وبنوها اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. فقال جبريل يا رب أتأذن لي أن أهبط إلى الأرض ليكون معهم سادسا فقال الله نعم قد أذنت لك فهبط الأمين جبريل وقال السلام عليك يا رسول الله العلي الأعلى يقرأك السلام ويخصك بالتحية والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدهية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيئة ولا فلكا يدور ولا بهوا يجري ولا فلكا يطري إلا لأجلكم ومحبتكم وقد أذن لي أن أدخل معكم فهل تأذن لي يا رسول الله فقال رسول الله وعليك السلام يا أمين وحي الله إنه نعم قد أذنت لك فدخل جبريل معنا تحت الكساء فقال لأبي إن الله قد أوحى إليكم يقول إنما يعيد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا فقال علي بن أبي يا رسول الله أخبرني ما لجلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله فقال النبي صلى الله عليه وآله والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبين إلا ونزلت عليهم الرحمة وهفت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلى أن يتفرقوا فقال علي بن عليه السلام إذا والله فزنا وفاز شيعتنا ورب الكعبة فقال أبي رسول الله صلى الله عليه وآله يا علي والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا وفيهم محموم إلا وفرج الله همه ولا مهموم إلا وكشف الله همه ولا تعلق حاجة إلا وقضى الله حاجته فقال علي بن عليه السلام وإذا والله فزنا وسعدنا وكذلك شيعتنا فعلوا وسعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة إلى الأسقال فهم مطمئون
فجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأخشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعذبنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء ما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا منذرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز الأليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا والليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشاء نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا ساعة واحدة تأخذهم وهم يختمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفق في السور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون
قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا سحرة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفسا شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأني يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون فذللنا لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحيي الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا وإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون एक सूर्य फातिहा की तिलावत फरमाते मेरी बहन उनका नाम था सन्नी अब्बास बिनत मिर्ज़ा अली मखदूमी के लिए इशारे को सज्जाद पे कहते थे ताजुब से नहीं कितना आजाद ये पाबंदी जंजीर में है कितना आजाद कोई कुरान को जुज
आलम है के उलझा हुआ तफसीर में है, क्यों ना अकबर को कहें अहमद मुरसल की शबी, बात कुरान में जो है वही तफसीर में है, बात कुरान में जाए फरियाद सकीना पे मदद को क्यों करे, पाँव तो हजरत सज्जाद का जंजीर में है, पाँव तो हजरत सर ज़ैनब को कहे कौन खुलाया न खुला, ये तो एक राग है जो चादर तदहीर में है, बदन चूर खियाले ज़ैना, बदन चूर खियाले ज़ैना, ये आलम है के लाशात ने शब्बीर में है, देखते दूर छिनते सकीना के कहाँ ज़ैनब में आए, दीदी ये सितम भी तेरी तकदीर में है, आए दीदी हर कदम पर पैता भी झुके क्यों आबे, ये तो आवाज किसी और की बंजीर में है, मेरे फुरात पर अब्बास न तड़पे क्यों कहे, ज़ुल्मते कुफ्र में आका का जो कटता सर है, ज़ुल्मते कुफ्र में बर मोहम्मद वाले मोहम्मद सरवार जब तिरान शाह गरीब वतन फिरे, यानी सुए वतन हर में पतन फिरे, एक दस्त तोहफा लेके निशाने रतन फिरे, गुलता के अहले बैठे हुसैनो हसन फिरे, गुलता के अहले बैठे हसनो हुसन फिरे, सत्तर वक्तो दम को दे जमीतों के आए हैं, कुत्तर खा के पाक के हमरा लाए हैं, अजबाब सब लुटा हुआ खैमा जला हुआ, और जीन रुझना हलहू से भरा हुआ, मुंह पर गुब्बारे गंजे लगा हुआ, दामान मातमी कफनी का फटा हुआ, बच्चे भी कूदे पानी के हाथों में लेते हैं, पीते नहीं है पास हाथ भर को देते हैं, फाका दही है प्यास वही है वही बुका, इनको हर एक शहर बियाबा है करबला, जब आंसू खुश्क हो गए कुछ पानी पी लिया, सोइए ये लिए है कि हो को अते अज़ाब, दुनिया से रिस्क उठ गया गम खाना रह गया, लेते उतरा तो आँखों से बह गया, नागा गुजार काफिला का शहर में हुआ, अल्लाह करे बशीर में नखार भी बजा, आवाज तेज गामी अस्पां हुई बपा, हम साइयों को फातिमा सुबरा ने दी सदा, लोगों सवारी आती है किस बादशाह की, सुनने का कि सिक्के रसालत पनाह की, यूं तंदुरुस्त हो गई वो सुन
खबरी बीमार जैसे साधु पर हेंद तोड़ कर फिर तो हर एक सी गोया वो खुशियर आए हुसैन सदुआ अब खौफ है मरस कना शौके इलाज है किधर का शरबत दीदार राज है इतने में उम्र बनी इस दम फलक वखार सर पर पसाबा पांव में मौजे दिया शिकार उम्र बनी के साथ वहां एक बार सोहरा से पूछा तो ना होगा तुम्हें बुखार गुल है के ज़ैनब आती है शबीर आते हैं जल्दी हो तुम भी हम तो उन्हीं जाते हैं वो बोली पेशवाई को मौजूद हूँ मगर है खर्द छुप रहूं किसी गोशे में बैठ कर अकबर तलाश में फिरे आवाज देती है घुटनियों मुझे ढूंढे इधर उधर जब सब कहेंगे मर गई छुटते ही आपसे हंसी हुई मैं आके पड़ जाऊं बाप से बनी ने पाया जो बलवा मियां मेरा सोहरा को लेके गोद में बैठी बड़ी दुजा और शहर में शुरू हुई आमदे सिपा सब लश्कर बशीर की पोशाक ही से आ बरपा थी हर कदम पे सदा शोर विश्वन थी गुलो गदी का तूंदा और हुसैन की एक मर्तबा सरों पे पड़े मर्दोजन के हाथ जाना सुबह ने खत्म हुए शाह ने इकदार सोगरा ने पूछा दादी ये किससे है वारदात ये फौज तो गई थी मेरे पिदर के साथ है मुसाफिरों पे मेरे क्या गुजर गई पूछो तो उनसे फौज हुसैनी किधर गई तुमने कहा तो दिन से इमामे गयूर है आंखों से देख पूछना क्या जरूर है जो हादसा है जो तेरे हुजूर है सुबह फिला करीब है तालार दूर है आगाह अहले बैत है आले इमाम से सैदानियों के साथ हम आए नंगे सर दामान सब्ज कुर्तों का थे चाक सर बसर आगे अलम लिए हुए एक तीले देख दर मातम के नील चांद से सीने तुझे मगर मश्की दे सकीना अलम में बंधा हुआ हर कदम मातम हुसैन प्यासे का करते थे दम बदम गम से लरजने लगता था जब पंजे अलम बढ़ते थे आगे साथ मातम बचश्मनम फारग जो मातमे शेवाला से
पूछो तो ये माजरा है क्या, अगलब है इनसे सिते नबी की कबर मिले, किसके यतीम आते हैं पालूंगे सर खुले, ये कह के चंद गांव बड़ी वो बसर बुका, खांदे पे जिस यतीम के था वो अलम धरा, है रस्ते इस गरीब का मुँह देखा खूब सा, दीनारी जा चुकी सब पहुंचा मुतलका, पूछा के ये निशान तुझे कब अता हुआ, ऐ हाँ ये हरम मेरा बात क्या हुआ, तस्लीम करके बोला वो मासूम नेकदार, दरिया पे शेर आपका सोया कटा के हाथ, उठता न था मैं कब्र से इनकी नबे फुरात, देकर अलम सकीना ले आई है अपने हाथ, अब्बास का पिसर हूँ भतीजा इमाम का, दादी गुलाम हूँ मैं तुम्हारे गुलाम का, ये नौहा था कि आबे आली मुहामाए, गुल पर गया हुसैन अलैह सलाम आए, लो करबलाई आए सफर से इमाम आए, वो ना पर मुजावर खैरुल अनाम आए, लो शियो पेशवाइए अहले हरम करो, सुरा उठो दियार से शाये उमम करो, क्या देखती है उसके वो बीमार दिल शिकार, आगे किधर किधर के घोड़े के सर नंगे हैं सवार, रूमाल रह के कह के आंखों के रोते हैं दार दार, छावे हुए रकाब में वो जिंशी है नामदार, गोली के साफ बेपिदरी का निशान है बाबा कहाँ, ये तो मेरे भाई जान है, सोहरा का नौहा सुन के हरम की एक दिल एक दिल, सबरे नदी वो फातिमा की सेंत देख कर, पढ़ने लगी ये मर्सिया देना चश्म तर, कुर्बान जाऊं अब तो गरीबों की लो खबर, अम्मा तेरे पिसर के अजादार आए हैं, नाना तेरे नवासे के दम्मार आए हैं, नाना तेरे नवासे के दम्मार आए हैं, बर मोहम्मद वाले मोहम्मद सलवार। संडे को मजलिस की 6 बजे स्टार्ट होगी, जो मजलिस नमाज मगरिब से पहले होगी। सैटरडे को ताबूत इमाम हसन असरी अलैहिस्सलाम बरामद होगा, ये ताबूत बाद अपने बाद मजलिस से रखा बरामद होगा। ये मोमिन मोमिनात ने मुहर्रम 12 मुहर्रम अपने प्लेटफॉर्म्स बने हैं और मेंबरशिप ली है उनसे, और जिन्होंने मेंबरशिप फॉर्म नहीं भरे उनसे
آپ حضرات سے اس مرتبہ سورہ حم سے مرتبہ سورہ تولبہ کی تلاوت فرما کر کنیز عباس جن کے مرزا علی نقی مرحوم کے اس کو جیسے بہت سے لوگ اختلاف کرتے ہیں کہ قرابت دار سے مقصود اور مراد کون سے ہیں، لیکن ہر دور میں ہر زمانے میں علماء نے اس سلسلے میں بحث کی اور صاف اور روشن طریقے سے واضح کیا ہے کہ قرابت دار سے مراد صرف آل محمد علیہ السلام،
और यही मुराद हैं और उन्हीं की मोहब्बत रसूल ने अजर रिसालत में फर्ज किया। गर्चे कुरान मजीद इस सिलसिले में ये बयान कुरान में आया है मुख्तलिफ अंबिया के ज़बानी, हर नबी जब तबलीगात करके अहकाम दीनी पहुँचा के थक गया और इस दुनिया से जाने भी लगा तो इस हालत में उसने उजरत के सिलसिले में गुफ्तगू की। तो हर जगह पर यह इरशाद है कि हम तुमसे इस काम के ऊपर उजरत नहीं चाहते। जनाब नूह अलैहिस्सलाम के सिलसिले में बारहा और कई दफ़ा ऐलान फरमाया उन्होंने कि हम अपनी इस खिदमत के सिले में उजरत नहीं चाहते। और मुख्तलिफ अंबिया ने की हकायत कुरान की, मासअलतुकुम अलैहि मिन अजरिन, हम सवाल नहीं करते तुम लोगों से इस खिदमत रसालत पर किसी किस्म के अजर पर, यानी कोई मेहनताना कोई खिदमत गुजारी करने के सिले में कोई चीज़ हमको नहीं चाहिए। हर नबी ने ऐलान किया और नफ़ किया कि हमें उजरत नहीं चाहिए। हमारे पैगंबर ने जो ऐलान किया वो ये कि उजरत चाहिए, मगर उजरत जो है वो हमारी इस खिदमत के ऊपर सिर्फ कराबतदारों से मोहब्बत, और ये उजरत सिर्फ कराबतदारों से मोहब्बत क्यों मांगी गई? क्यों नहीं नबी ने ये कह दिया कि खुद इस रसालत की उजरत हमारी मोहब्बत, सिर्फ हमारी ही मोहब्बत जो है वो रसालत की उजरत है? ये कह देता रसूल अल्लाह ये कहलवा देता और आसान भी था। और उसके अलावा इसके सियाक़ो सबाक़ में पहले भी एक बात कही हुई है कि इन कुंतुम तुहिब्बुनल्लाह फत्तबिउनी, अगर तुम अल्लाह से मोहब्बत रखते हो तो मेरी पैरवी करो, मेरी इताअत करो। और इताअत मांगी थी इस उस पर इस भरोसे पे कि अल्लाह की मोहब्बत का मेयार इताअत रसूल, तुम अगर अल्लाह से मोहब्बत रखते हो तो मेरी इताअत करो, मेरी पैरवी करो। अब अजर रिसालत मांग लेता कि वो तो अल्लाह से मोहब्बत की दलील थी कि मेरी इताअत करना, और अब मेरे कहे हुए कि अजर जो है जो मेरे किए हुए का अजर है वो मेरी मोहब्बत है। दो चीज़ हो जाती, एक इताअत रसूल हो जाती और एक मोहब्बत रसूल हो जाती। इताअत रसूल जो है वो मेयार बन जाता मोहब्बत इलाही का, और मोहब्बत रसूल जो है वो मेयार बन जाता उजरत रसालत का। और इस तरीके से मैं समझता हूँ कि बहुत ही ज़्यादा लोग जो हैं वो अप्रिशिएट करते और कबूल करते। अब ये जाहिर है कि नाफिस राय जो है वो नाफिस लोगों ही में दे सकता है, कामिल में तो नहीं दे सकता है। वो तो कामिल है, वो तो मुतलक हकीम है, वो जानता है कि किसकी मोहब्बत चाहिए किसकी मुद्दत चाहिए, तो वो जानता है। लेकिन अलज़ाहिर जो दिख रहा था और उम्मत में कोई इख्तलाफ भी ना होता, भाई कोई झगड़ा ही नहीं रहता इसलिए कि अगर रसूल से मोहब्बत नहीं करेगा तो मुसलमान ही रह जाएगा, और रसूल की इताअत भी करेगा रसूल से मोहब्बत भी करेगा तो फिर कोई फ़िरका ही नहीं बनता, ना सुन्नी बनता ना शिया बनता ना अनफी बनता ना मालकी बनता, कोई फ़िरका ना बनता, एक फ़िरका रहता। और उस फ़िरके का नाम यह है कि इताअत रसूल और मोहब्बत रसूल करने वाला है बस, या तो शिया रसूल हो जाता या सुन्नी रसूल हो जाता, एक ही फ़िरका रहता। दो होने की बात ही नहीं थी, तीन होने की बात ही नहीं थी। तो अल्लाह ने ये क्यों किया कि मोहब्बत रसूल की नहीं मांगी, इताअत अपने मोहब्बत के मेयार बनाया तो रसूल की इताअत तो मांग ली, लेकिन मोहब्बत रसूल अजर रसालत में न मांग के
मोहब्बत अहले बैत मान के उसने अख्तलाफ करा दिया। अब दो गिरोह हो गए, एक गिरोह जो है जो अहले बैत से मोहब्बत करता है वो शिया बन गया, और एक गिरोह जो मोहब्बत करता है दावे में लेकिन इताअत में नहीं है वो सुन्नी बन गया। तो गोया मरकज इख्तलाफ अलैहिस्सु बिल्लाह खुद ही बन गया, खुद ही जो है वो इख्तलाफ करवा रहा है, और अल्लाह जो है वो हकीम मुतलक है, वो इख्तलाफ नहीं कर रहा। गौर करें इसके ऊपर कि क्यों ऐसा है, क्या अल्लाह इख्तलाफ चाहता है शुरू ही से कि भाई जब पैदा हों आप और दीन ले आए आप और मजहब अख्तियार करें आप, अल्लाह से मोहब्बत करें आप, यही बुनियाद मजहब है, ये बुनियाद दीन है कि आप अल्लाह से मोहब्बत अख्तियार करें, असल दीन यही है। और इसकी पहचान यह है कि आप जो है इताअत रसूल करें, अगर इताअत रसूल नहीं करते हैं तो मोहब्बत अल्लाह नहीं है आपके पास, ये मेयार है। अब उसके बाद जो है मोहब्बत रसूल मान लेता है अजर रसालत में बात तमाम हो जाती कि भाई इताअत भी करो और मोहब्बत भी अख्तियार करो, तो अब जाहिर है कि मोहब्बत भी करते आप इताअत भी करते, दोनों चीज और इख्तलाफ भी ना होता, मजहब भी हाथ में रहता, फिरते भी ना बनते, झगड़े भी ना होते, मगर अल्लाह ने जो मान लिया अजर रसालत कराबतदारों की मोहब्बत, वही से झगड़ा शुरू हो गया कि भाई ये कराबतदार कौन है, कुछ ने कहा ये हैं, कुछ ने कहा वो हैं, तो अल्लाह क्या अल्लाह जो है मजहब इसलिए भेजा है कि इन बंदगान के दरमियान इख्तलाफ डाले, या उसकी मसलहत यह है कि इत्तेफाक रहे इख्तलाफ ना होने पाए, क्या है उसकी अलग जाहिर के लिए दिख रहा है कि इख्तलाफ है, मगर जाहिर है कि वो हकीम है, वो इख्तलाफ तो नहीं चाहेगा, वो इत्तेफाक चाहेगा। तो अब अल्लाह ने क्यों किया ऐसा, और वह हर एक चीज चाहता है, और वो ये चाहता है कि मोहब्बत हो कराबतदारों से, इताअत हो रसूल की, समझ तो रहे। अगर वो इतना कह देता है कि रसूल की मोहब्बत हो और रसूल की इताअत हो, झगड़ा भी ना होता, दीन भी कामिल था, लेकिन उसने कहा इताअत रसूल की हो मेरे मोहब्बत के इजहार के लिए, और मोहब्बत हो कराबतदारों की अजर रसालत में, तो जो कर रहे हैं अब वो दीन चाह रहा है। तो इसका मतलब ये है कि उसकी नजरें ये देख रही हैं कि इम्तिहान की जगह यही है, इम्तिहान की जगह यही है और दूसरी जगह नहीं है। इम्तिहान लेने का तरीका यह है, मेरा भी यही प्रोफेशन है, मैं पढ़ाता हूँ और उसके बाद फिर इम्तिहान भी लेता हूँ, तो इम्तिहान दिया भी बहुत है, इम्तिहान ज्यादा रास्ते से आशना भी हो गया हूँ। इम्तिहान लेने का तरीका ही यही है कि जो चीज देखिए आपकी सख्त है उसी में लाके फंसा दीजिए, ताकि पता चले कि आप कितने पानी में हैं। अब आदम के लिए मशहूर है और बारहा मैंने मलिक में जिक्र किया है, वहां आदम से जब इम्तिहान लिया, मलक से जब इम्तिहान लिया, तो जो पढ़ाया था सादा सादा उसी का थोड़ी इम्तिहान ले लिया, अगर उसी का ले लिया होता तो मलक ये थोड़ी कहते कि हम तो नहीं जानते मगर उतना ही जानते जितना तूने बताया है। अब जो बताया है उसको तो बता ही ले जाएगा, लेकिन जो इम्तिहान लिया था वो मुश्किल चीज का इम्तिहान लिया था कि जिसे मलक नहीं बता सका और आदम बता दिए, तो उस मुश्किल चीज में लाके वो इब्तला करता है, मुब्तला करता है, इम्तिहान लेता है। तो अब उसने बंदों को भेजा दीन, और दीन तक उनको उन तक दीन पहुंचाने के लिए नबी को भेजा और नबी से पहुंचवा दिया, ऐलान भी कर दिया कि आपकी इताअत मेरी मोहब्बत की दलील है, लेकिन अगर इतना ही रखता और कुछ ना मांगता तब भी बढ़िया था, तब भी बहुत उम्दा था, तब भी बहुत अच्छा था कि लोग जो हैं वो कहते भाई हम इताअत रसूल कर रहे हैं, अल्लाह से मोहब्बत करते हैं, दीन कामिल है, लेकिन उसने अजर रिसालत मांग के इम्तिहान दीन ले लिया। अब ये मसला नहीं है कि आप जो हैं वो दीन पर हैं कि नहीं हैं, आप दीन पर हैं या नहीं है ये बहस तो वो उस दिन बयान करेगा हश्र में, पता चलेगा कि आप हैं दीन पे कि नहीं हैं, आज बहस नहीं है। अब उसने ये कह दिया है कि इम्तिहान इसमें है कि आपको जो हमने दीन दिया है, जो हमने राह बताई है, उस राह पर आप चलिए और चलते रहिए, मगर इम्तिहान अजर रसालत में देना है। बस अब जो है इम्तिहान अजर रसालत में ले रहा है, अगर तुमने वो अदा किया है तो फिर अगला मसला भी हल होगा हज्र में,
कि दीन पर थे कि नहीं थे, तवज्जो रहे। अगर दीन पर थे और अजर रिसालत भी अदा कर दिया है तो जाओ सीधे, ये जगह है तुम्हारे लिए। और अगर तुमने अजर रिसालत नहीं अदा किया और दीन पर थे तो अब तुम्हें अजर नहीं मिलने वाला है। क्यों? इसलिए कि इम्तिहान में कामयाबी नहीं पाई तुमने। तुम चले तो तुम पढ़े तो भाई पढ़ा, पढ़ने के बाद इम्तिहान देना है। तुमने बहुत मेहनत की, बहुत पढ़े लिखे तुम, बहुत जहमतें उठाई तुम, लेकिन जब इम्तिहान गांव में आप आए और इम्तिहान में बैठे तो उसके बाद जो आपने पर्चा साल किया कुछ इस तरह से लिखा कि मुमतहिन ने जब इम्तिहान लिया तो उसमें पर्चा आपका ऐसा था कि उसे मजबूरन फेल करना पड़ा आपको। क्यों? इसलिए कि आपने कुछ किया ही नहीं था उसके अंदर। तो वही मसला यहाँ है, आप कितना दीन पे हैं ये बहस नहीं है। बहस ये कि इम्तिहान में कितना कामयाब है। अगर आप इम्तिहान में कामयाब हो गए, अब आप इस थिंकिंग को बिल्कुल रखना है, सभी पढ़ते लिखते हैं माशाल्लाह, जो सभी पढ़े लिखे हैं सबको पता है कि इम्तिहान होता क्या है। भाई होता ये भी है कि बहुत से लोग साल साल भर नहीं पढ़ते हैं, और जब इम्तिहान नजदीक होता है तो बहुत जल्दी जल्दी पढ़ने लगते हैं, जो कि ये पढ़ते कि नहीं पढ़ते, और उसका मेहनत करके जाते हैं और लिखते हैं इम्तिहान में, कामयाब हो जाते हैं, रिजल्ट निकलता है पास हो जाते हैं। बहुत से साल भर तक पढ़ते रहते हैं और उसके बाद इम्तिहान की जब मंजिल होती है तो उसमें भी दिन भर रात भर मेहनत करते हैं, उसके बावजूद जब रिजल्ट निकला तो खाली खाली चले आते हैं। जगत भाई क्या हुआ? कहा मालूम नहीं कौन सा सवाल ऐसा गलत हो गया कि जिसकी वजह से हद निसाब तक नहीं पहुंच सके। अगर वहां तक पहुंच गए होते तो हम भी कामयाब हो जाते। चलिए खैर, अब अगले इम्तिहान में देखेंगे। तो आप चाहिए मुमतहिन को ये कि वो कहे आप देखिए, आप पर्चे में तो पास नहीं हो सके, इम्तिहान में तो कामयाब नहीं हो सके, क्योंकि मैं जानता हूं कि आप साल भर पढ़ते रहे हैं और साल भर मेहनत करते रहे हैं, इसलिए मैं आपको कामयाब किए देता हूं। क्या कर सकता है? जो कहना किसी को हाथ हाइट कर दे, क्योंकि आपको देखा हूं कि आप साल भर पढ़ते रहे, रात रात भर पढ़ते रहे, दिन दिन भर पढ़ते रहे हैं, मगर ध्यान में कामयाब नहीं हुए, इसलिए फिर भी मैं आपकी मेहनत को देख करके पास किए देता हूं। तो क्या किसी मुमतहिन को हक है कि वो पास कर दे? हरिंदा भाजी कानून के खिलाफ है। इम्तिहान जब लिया वहां कामयाब होना चाहिए। जो है वही मसला यहाँ है। उनका कि खूब आप अल्लाह से मोहब्बत करते हैं, इताअत रसूल कर रहे हैं, लेकिन इम्तिहान है अजर रिसालत में। अगर वहां कामयाबी हुई तो ये सारी मेहनत बराबर होगी, और अगर कामयाबी नहीं हुई, इम्तिहान में फेल हो गए, यानी मोहब्बत बराबरदारों से सही नहीं किया है, तो ये दिन दिन भर जो मेहनतें कर रहे हो इसका कोई फायदा नहीं है, अब तुम्हें अजर नहीं मिलने वाला है। और उसमें फेल कर दिया आपने उस खास मकाम इम्तिहान पर, लेकिन हमने तो मेहनत की है, लिहाजा हमको पास कीजिए। कभी नहीं करेगा भाई, आप जब इस मंजिल में नहीं पास हुए तो हमको हक ही नहीं है, हमें अख्तियार ही नहीं है कि हम ऐसा करें। लेकिन एक आदमी ऐसा है कि उसने साल साल भर मेहनत नहीं की है और वक्ती मेहनत की थोड़ी बहुत की है, इम्तिहान गाह में गया, पर्चा उसने सही साल किया, तवज्जो रहे, और उसके बाद वो कामयाबी के दरकिनार हुआ, तवज्जो कीजिए आप, बस कुछ थोड़े से मार्क्स बाकी रह गए उसके, जब थोड़े से बाकी रह गए तो उनका कुछ मिला के ग्रेस मार्क्स उसको दे दिए जाए, क्योंकि 35 पास होने के हैं, तब 28 ये ले आया, चलो 3 दिन की मेहनत पर ले आया, 5 मेरी तरफ से इजाफा कर दिया जाए, लिहाजा ये पास हो जाए। अब ये इजाफा क्यों कर रहे हैं? अभी तो आप करे तो मुझे हक नहीं है। कहानी साहब, यहाँ ये इम्तिहान के हक में जो इन्होंने इम्तिहान दिया है वो सारी कोशिश इम्तिहान में कामयाबी की थी। बेचारे गरीब थे, बड़ी कोशिश तो साल भर नहीं कर पाए थे, लेकिन वक्ती जो मेहनत करके आए उसमें भी गरीब थे, मगर ये कि कामयाबी से नजदीक थे,
अगर हम इतनी मदद ना करें तो ये कामयाब ना होगा, और ये बशरियत और ये हुकूक और ये इंसाफ के खिलाफ है कि एक आदमी इतनी मेहनत करता चला गया और वो कामयाबी से नजदीक हो गया, तब हम भी तो थोड़ा हाथ लगा दे। यही हाल वहां है कि जो लोग ज़ईफ़ आमाल के हैं और वो वक्ती कुछ आमाल समेट पाते हैं, अब उसके बाद मोहब्बत में कामयाब है अहले बैत के, तब वहां आले मोहम्मद से बात करके पहुंचा देंगे। बात और क्या है, यही है कि थोड़ा नंबर बढ़ा दिया जाएगा कि भाई आप जो है मेहनत किए हैं जो कुछ भी थोड़ी बहुत और लेके आए हैं, मगर मार्ग इम्तिहान में कामयाब हैं। लेकिन अगर इम्तिहान में कामयाब नहीं है तो सारी मेहनत आपकी रखी रह जाएगी। ये चीज मैंने सिर्फ आपको आपके जहन को तकरीर के लिए है मैंने अर्ज किया है, वही कोई माना नहीं है। यही वो मतलब है कि आवाज दिया कि अगर एक शख्स को इतनी ज्यादा उम्र दे दी जाए कि 1000 साल और फिर 1000 साल और वो दिन दिन भर रोजा रखता हो और रात रात भर नमाज पढ़ता हो और हज पे हज किए हो, ज़कात पे ज़कात दे रहा हो, खौफ पर खौफ दे रहा हो, जिहाद पर जिहाद कर रहा हो, और जिहाद की इंतहा ये है कि माँ बहने रुकने यमानी और मकान इब्राहिम के दरमियान अगर उसे ज़बह कर दिया जाए लेकिन उसके दिल में विलाए अली और औलाद अली नहीं है तो लम यकबल अल्लाह ज़लातहु व ज़कातहु, तो अल्लाह उसके न नमाज को कबूल करने वाला है, न रोजे को कबूल करने वाला है, न ज़कात को कबूल करने वाला है। या अल्लाह इसने दिन दिन भर किया है और ये दिन दिन भर रोजा रखा, रात रात भर इबादत कर रहा था, इसने बड़ा माल लुटाया है और ये बड़ी मेहनतें किया, ज़बह भी कर दिया गया है, अरे एक मोहब्बत न रखने पे क्या होता है? तो कहेगा क्योंकि मेरे इम्तिहान में कामयाबी नहीं पाया, समझो रे, लिहाजा न रोजा कबूल है, न नमाज कबूल है, न हज कबूल है। जैसे आज रिजल्ट निकलता है पेपर में और आप देखे, अब उसके बाद अगर गलत रहा आपका रिजल्ट तो फिर चेहरा नहीं मिलाते, सर झुकाए वो चले आते हैं, क्यों? इसलिए मायूस हो गए। तहजीब का फितरा आगे भी है, क्या कबूल तो नहीं करेगा, ये तो अलग है, लेकिन जा ये आएगा महजर महजर में इस तरीके से, या एसन मिन रहमतिल्लाह कतबा अला ऐनाय, उसके दोनों आंखों के दरमियान ये लिखा होगा कि ये रहमत इलाही से मायूस आ रहा है। तवज्जो कीजिए, अब मायूस क्यों आ रहा है? इसलिए कि आप उसी की आंख खोली कि आप मैंने इम्तिहान की तैयारी नहीं की थी, मैंने जो पढ़ा था सलाहियत पैदा करने की कोशिश तो की मगर इम्तिहान की तैयारी नहीं की थी, अगर वो भी किए होता तो आज ये सर झुकाने की नौबत ना आती। तवज्जो कर रहे आप, तो वह आएगा मायूस आएगा और उसकी पेशानी पर लिखा रहेगा या अल्लाह, लिखने की क्या जरूरत है? सजद नहीं कहे इसलिए कि अगर लिखा ना रहेगा तो जिन्होंने मेहनत की थी इम्तिहान की उनको कैसे पता चलेगा कि हमने और इनमें फर्क क्या है? हर समझने के लिए लिखा अल्लाह ने ताकि इनके पेशानी पर लिखा है। अब जब वो हाजिर हुए और पेशानी पर लिखा देखा तो उस पर लिखा या ऐसुम रहमतुल्लाह, अब आप ढूंढिए कि अल्लाह की रहमत कहाँ गई, वो तो हर बंदे के साथ रहमत है। या अल्लाह तू भी मुश्किलात में आने के बाद रहमत हटा लेता है, समझ रहे? तो वो कहेगा हाँ, खाली रहमत ही नहीं है बल्कि शजराए रहमत भी इससे मुतालिक आने पाएगा, इसे रहमत आएगा। तो आवाज आई वो मार्ला रहमत आए पैगंबर, हमने आपको नहीं भेजा मगर कायनात के लिए रहमत बना के भेजा है। तब कायनात में हर्ष भी है, फर्श भी है नहीं है, हर चीज जो है वो कायनात है, हर एक के लिए रहमत है। तब हौगे कौतर पे खड़ा देखता रहेगा लेकिन ये सब झुकाए चला जाएगा मायूस और रहमत नजदीक नहीं आएगी। तब साफ हो गई बात, न इस दुनिया में नबी मिले, न उस दुनिया में नबी मिलेंगे। मोहम्मद लिखा बड़ी तफसील से सिलसिले में
और कहा उन्होंने कि मतलब समझिए, कुल्ला अखलकुम अलैहा धर्म इल्लल मवद्दत फिल कुर्बा, जितनी बातें कहीं मैंने आपके सामने हदीस हो गई, अब कुरान सुनिए, अगर ये मोहब्बत आले मोहम्मद आपके लायक ना होती, आपको फायदा न पहुंचाती, तो कभी अजर रिसालत करार न देता। उसने साफ कुरान में कह दिया है, जैसे पहले मैंने पढ़ा कि मा सअलतुकुम मिन अजरिन अलैहे, मैंने इसके ऊपर तुमसे अजर का सवाल नहीं किया, यानी सारे अंबिया ये कहते चले आए। अब उसके बाद कहता है वो मा सअलतुकुम, और जो कुछ भी मैंने सवाल किया है अलैहे मिन अजरिन, इस चीज के ऊपर की अजर दो तुम, यानी रिसालत के ऊपर, फहुवा लकुम, तो वो हर चीज तुम्हारे लिए है। तो अब जितना अजर रिसालत पर सवाल हुआ है, तो हुआ क्या है, एक ही सवाल हुआ है, कुल्ला असलकुम अलैहि अजरन इल्लल मुवद्दत फिल कुर्बा, यानी कराबतदारों से मोहब्बत ये अजर रिसालत है, ये किसके लिए, फहुवा लकुम, ये तुम्हारे लिए है। तो अजर मांग रहा है, आज तक देखा है दुनिया में ऐसा कि अगर आप किसी से मांगे मालिक से कि मेरी तनख्वाह दे दे, और के बाद ये भी कहें कि मेरी तनख्वाह तेरे लिए है, तवज्जो करें, तो देने में जरा बराबर वो करेगा कुछ कि ना दे, वो तो जल्दी से निकाल के देगा कि हाथ से दो, कि हाथ से ले लो जल्दी से, है कि नहीं है, तवज्जो करें। अब अल्लाह ने ये भी फितरत में रख दिया कि कम से कम इसी लालच से तुम अहले बैत से मोहब्बत करो, तवज्जो करें, कि हाथ से मोहब्बत करते जाओ, हाथ से लेते चले जाओ, सलावत मोहम्मद। इसी तरह करो, लेकिन फिर भी नहीं किया, अब नहीं किया तो अपनी किस्मत पर रोज हूं, लेकिन यह है कि आज रिसालत हम नहीं मांग रहे हैं, मां साल तो कुम मिन अजरिन अलैहे फहुवा लकुम, मगर ये अजर तुम्हारे लिए है, तो तुम्हारे लिए है क्या मतलब है, यानी यही है कि जब तुम अजर जो है अदा करोगे तो तुमको ही फायदा पहुंचने वाला है, जैसे कि उसने दीन के लिए भी ऐलान किया है, कि ये ना समझ लेना कि हमने कह दिया कि नमाज पढ़ो, हमने कह दिया कि रोजा रखो, हमने कह दिया ईमान रखो, हमने कह दिया तुम इतकाद रखो, तो ये खाली मखसूस सिर्फ मेरे लिए है, मुझे कोई फायदा पहुंच रहा है, सजदा तुम कर रहे हो, फायदा मुझे जा रहा है, अल्लाह को क्या फायदा होने वाला है, दिन भर तुम झुकते रहो, उठते रहो, बैठते रहो, अल्लाह को क्या मिलने वाला है, इसमें क्या मिलेगा अल्लाह को, अरे कुछ भी नहीं मिलने वाला है, अरे बड़ा जोर लगाया तुमने तो नमाज पढ़ी, वो भी मालूम नहीं है कि रुकू सही हुआ था कि नहीं, सजदा सही हुआ था कि नहीं, वजू सही था कि नहीं, समझो कर रहे, वो नाकिस नमाज लेके क्या करेगा, और उसके बाद ये भी नहीं मालूम कि दिल में तसव्वुर जब कर रहे थे आप और नमाज पढ़ रहे थे तो कैसा तसव्वुर था अल्लाह का, आपने कहीं ऐसा तो नहीं मसीह करार दे दिया हो, कहीं ऐसा तो नहीं शबीह बना दिया हो, तवज्जो रहे, जहां साहिब शिर्क आया नमाज को भी ले गया, तुमको भी ले गया, तवज्जो कर रहे, अब ऐसे हालत में पता ही नहीं है कि तुम्हारी नमाज कैसी है, तो उसको क्या फायदा पहुंचने वाला है, उसको तो चाहिए ये था कि अगर कोई मुझे पहचाने तो वैसा पहचाने जैसा मैं हूं, वैसा जाने जैसा मैं हूँ, उस तरह से मेरी बात करे जैसा मैं कहता हूँ, तो तुमसे कैसे करवाया वैसी, जैसे तुम्हारी फितरत में है, किसी ने पुकारा जहन बढ़ गया, किसी ने पुकारा फौरन दौड़ने लगे, भाई वजू कर रहे थे पानी हाथ में लिया है चुल्लू में और भागे वहां चले जा रहे, अरे भाई कोई अहमियत है, और वैसे ही मुसल्ले पे आए, किसी ने आवाज दी फौरन मुड़ के देखने लगे, किसी ने आवाज नहीं दिया बल्कि गुनगुनाने की आवाज आई, दिमाग की तरफ मुतवज्जे हो गए, अरे भाई अल्लाह की बारगाह में खड़े हो, अल्लाह के सामने खड़े हो, ये नमाज पढ़ रहे हो, और फिर ये भी है, देखिए इबादत के लिए मुसलसल कुरान में इस सिलसिले में बहस की गई है और बार बार पैगाम दिया गया है कि मनाफी इबादत है, जो शख्स उसकी इबादत में इखलास रखेगा वो काबिल कबूल है, कि याद रहे इखलास के क्या मानी होते हैं, लम्हा लम्हा पर खुलूस का इम्तिहान होता है, ऐसा ना हो जाए कि कहीं चार आदमियों को देखा आपने तो सोचा यार पढ़ लो नमाज, इसलिए कि अब ये देख लेंगे कि मैं नमाज नहीं पढ़ रहा हूं तो मुझे बेनमाजी ना कहने लगे, शायद यही वजह होगी कि लोगों को पब्लिक प्लेस पे ज्यादा याद आती है नमाज, तवज्जो कर रहे हैं, क्यों, इसलिए कि डरते रहते हैं, और है नहीं भाई पढ़ना चाहिए, दीन का इजहार जरूरी है, दीन का इजहार नहीं करेंगे तो शहादत कौन देगा आपकी, जरूरी है कि दीन का इजहार हो, कि लोग कहें कि हाँ दीनदार हैं, मगर दिखाने के लिए ना हो, अल्लाह के लिए हो, अब ये प्रॉफिट हो रहा हो कि लोग भी देख रहे हैं तो क्या किसी की आंख बंद कर ले, आंख नहीं बंद करिए, लेकिन अब दिल में आपके आया कि आज इसलिए पढ़ ली जाए नमाज,
कि लोग देख लें, तवज्जो कीजिए, तो दिल में आना जो है इबादत खत्म हो गई। अंतः बता अमालुकुम, तुम्हारे सारे अमल हक कर दिया हमने, हम सारे किया था नमाज के लिए, तवज्जो करा, नमाज खत्म करता वो ने कहा कि बता अमालुकुम, हमने सारे तुम्हारे अमल को खत्म कर दिया या अल्लाह, एक दफा हमने खुलूस नहीं भरता एक नमाज में, मेरे सारे किए हुए घरे पर तू पानी फेर रहा है, या अल्लाह ये तो ना कर, तेरा नहीं तुम खुलूस से नहीं आए, अब बताइए इबादत कहाँ गई, ये दिनों रात की इबादतें कहाँ गई, अब दीनदारी आपकी कहाँ गई। अब इसी तरीके से कोई साहब है वो माल इसलिए देते हैं कि साहब नाम हो जाए, शोहरत हो जाए, मेरा नाम पैदा हो जाए, ले आए कहां तो उससे बहस नहीं है, लाने पर हराम ले आए कि हलाल ले आए कि किस तरह से ले आए, बहस इस पर है कि दे दे माल ताकि मेरी शोहरत हो जाए, दे दू माल ताकि मेरा नाम आ जाए और पब्लिक प्लेस पर नाम आ जाए, तब इस माल के देने का कोई फायदा नहीं, इन्फाक नहीं हुआ, ये इन्फाक नहीं है, ये नफाक है, गौर करें आप, ये एक चीज की गुफ्तगू है आपके सामने, एक नमाज का ये हाल है, फिर उसके बाद माल की गुफ्तगू है, फिर उसके बाद जान की गुफ्तगू है, कौन सी इबादत, और सब कुछ बजा ले जाए इंसान हर इबादत को कामिल तरीके से और बिल्कुल अच्छी तरीके से, उसके बावजूद भी उसके औकात मुहैया है, ऐसा तो नहीं है कि दिन भर नमाज पढ़ते रहिए, ये भी नहीं कहता है, जो अगर ये सोचते हो आप कि हम सुबह खड़े होंगे और फिर कल की सुबह तक खड़े ही रहेंगे और सजदे ही में रहेंगे और रुकू ही में रहेंगे, तो नहीं कहता है इसको, वो कहता है ये तलाउब है, यानी अल्लाह के साथ खिलवाड़ कर रहे हो, अल्लाह ने जितना कानून बताया है उसी के मुताबिक रहो, उसने कहा इतने टाइम से इतने टाइम तक तो उसी वक्त उनको पढ़ना है, अलग से नहीं पढ़ना है, अपने तौर पर नहीं पढ़ना है, क्या दिल चाह रहा है तो 10 दिन के इकट्ठा निपटा दें और कल दिल नहीं चाह रहा है तो 5 दिन के इकट्ठा नहीं पढ़ेंगे, मसलन पिछली पढ़ लो अगली भी पढ़ लो, क्योंकि दिल मायल है, जो ऐसे वाले थे इसी वजह से वो कहा करते थे दो दो पढ़ाने के बाद और पढ़ा दूं कि ना पढ़ाऊं, है तारीख में ऐसे है कि नहीं है, इसलिए कि वो जब मजा आ गया उनको, जब लुत्फ आ गया उनको, लोग ज्यादा दिखाई दिए, ऐसे मौलवी हजरात करते हैं जाकिरीन करते हैं कि जब लोग ज्यादा दिखाई दिए मरीज ज्यादा और उनका दो जुमला और पढ़ा दो भाई याद किया जाता है थोड़ा थोड़ा पढ़ा लो, तो वैसे ही वहां दो रखत पढ़ाने के बाद पूछा कि लोग काफी हैं, जब मैं गफीर है कहा अगर दिल चाहे तो दो और पढ़ा दूं, अरे तो नमाज पढ़ रहा है अल्लाह की हुक्म की ताबेदारी कर रहा है कि आपने दिल से करना चाहता है, तवज्जो कर रहे हैं आप, तो ये हालात नहीं चाहता है, मगर जितनी देर तक के लिए उसने बताया है, कहने का मतलब यह है कि हर इबादत का वक्त मुअय्यन है, हर इबादत का वक्त जो है वो मुअक्कत है, यानी वक्तदार है, तो आपने सुबह की नमाज पढ़ी और सुबह की नमाज पढ़ लेने के बाद अब कितनी इबादत आप करेंगे, मुस्तहब है, मुस्तहब और है, वाजिब और है, वाजिब की अहमियत ज्यादा है, मुस्तहब की अहमियत कम है, इबादत हो रही है मगर वैसी नहीं है जैसी वो चाह रहा है, तो आप दूसरी नमाज तो सुबह की नहीं पढ़ सकते आप, एक आपने पढ़ लिया आधा हो गई, जो चीज मांगा था पूरी हो गई, अब दोबारा क्यों पढ़ेंगे आप, अब फिर जब दोहर का वक्त आएगा तो फिर पढ़ेंगे, अब इस दरमियान में क्या करेंगे आप, मुस्तहबी इबादत अंजाम दीजिए, लेकिन ये भी तो है कि उठते उठते कमर में दर्द होने लगा, बैठते बैठते जो है पैरों में घुटनों में दर्द होने लगा, अब ये क्या करेंगे आप, झुकते झुकते इनमें दर्द होने लगा, हाथों पे दर्द होने लगा, सजदा करते करते पेशानी छिलने लगी, तो अब क्या करेंगे आप, तवज्जो करें आप, हर इबादत आप ऐसे करते चले जाइए, अगर आप करते भी रहिए तो मुअक्कत है, यानी कभी किया आपने और कभी रुक गए आप, सिलसिला खैरा आपका, तवज्जो करें, अब क्या वजह थी कि अल्लाह ने अजरे रसालत में नमाज नहीं मांग ली, अजरे रसालत में खुद नहीं मांग लिया, अजरे रसालत में हज नहीं मांग लिया, तवज्जो कर रहे हैं, ये सारी इबादतें वक्ती हैं, तवज्जो है, जब वक्ती है तो वक्ती चीज अजरे रसालत में नहीं लेना चाहता, क्यों, इसलिए कि अजर जो है वो उसी मुताबिक होगा जैसा माल होगा, तवज्जो है, और रसालत वक्ती नहीं है, तवज्जो कर रहे हैं, रिसालत वक्ती नहीं है, रिसालत बहुत अहम है और मुसलसल है, धरना बराबर, ऐसा नहीं है कि पैगाम इलाही मुनक़ता हो गया, मुसलसल है, क़यामत तक है, तब ऐसी उजरत हो कि जो लम्हे भर के लिए तवक्कुफ़ न करती हो, तवज्जो रहे, ऐसी उजरत चाहिए, शायद यही वजह थी कि उसने कहा सोता भी रहो तब भी तू मोहब्बत कर सकता है, जागता भी रहो तब भी मोहब्बत कर सकता है, दिन चाह
तब भी कर सकता है, ना चाहे तो आई गई है तब भी कर सकता है। ज्यादा हार ना और उसने मोहब्बत, इसलिए उसने मोहब्बत अगर रिसालत में मांग लिया। सलाम भले हम और कोई चीज नहीं मांगी, अगर रिसालत में इबादत नहीं मांगी, उसने कोई अमल नहीं मांगा। अमल के लिए तो कह दिया, पहले ही मुकदमा बना दिया, उसने साफ कह दिया अगर तुमको मुझसे मोहब्बत है तो इनकी इताअत करो, अमल लगा दिखाओ, तवज्जो कर रहा मेरी मोहब्बत पर अमल दिखाओ, तवज्जो रहे। अल्लाह की मोहब्बत पर जहूर अमल है, तवज्जो रहे। और फिर जहूर अमल के बाद क्या है, का अमल किया तुमने, अब आखिरी चीज जो है वह आखिरी रिसालत है। अगर ये नहीं दोगे तो जो अमल किया तुमने, इताअत किया तुमने, हम कबूल करने वाले नहीं है। तवज्जो कर रहे तो बात आखिर आके यहीं पे ठहरी ना कि सारे अमल कर जाइए, मगर अगर हजर रिसालत अदा नहीं हुई तो ये अमल रखे के रखे रह जाएंगे। तो इसके क्या मानी हो गए, ये मानी है कि तमाम इबादतें कबूल उस वक्त होंगी जब हजर रिसालत हो। तवज्जो कर रहा वो फिक्र जो मारूफ है और आप सुनते रहते हैं फिर आप क्या किया जाए, ये तो बहुत मशहूर है कि तब इबादतें जो है वो कबूल उस वक्त होंगी जब मोहब्बत अहले बैत हो। तो वजह क्या है, क्यों कबूल होगी जब मोहब्बत अहले बैत हो, क्या वो क्योंकि हजरत रिसालत है। तवज्जो कर रहे हैं, आप खबर कर रहे हैं, आप बैठे हुए कश्ती पे, आप पार तो हुए जा रहे हैं मगर पैसा नहीं देना चाह रहे हैं। अरे भाई तुम पार हो गए, हम जाने नहीं देंगे तुमको उधर जब तक कि किराया ना दे दोगे। तवज्जो कर रहे हैं, तो आप दीन की कश्ती पे नजात ले रहे हैं मगर हाजिर नहीं अदा करना चाहते हैं, हम नजात ही नहीं देंगे। तवज्जो कर रहे हैं, ये है मामला कि इबादत कबूल नहीं करेंगे, नजात नहीं होने वाली है जब तक तुम उजरत अदा ना कर दो। अब उजरत अदा करो और जाओ उस पार चले जाओ, कौन रोकता है तुमको, कभी नहीं पकड़ेगा कश्ती वाला। लेकिन अगर आप उजरत ना दिए कहीं जाने नहीं दूंगा, जब तक पैसा ना दीजिए तो क्या खड़े हो गए भाई, छोड़ दे तो कैसे छोड़ दे, अब मेरा मेरी ये किराया नहीं दे रहा है, मेरी ये उजरत नहीं दे रहा है, क्यों अरे छोड़ दे, हिबा कर दे, बख्श दे, कभी बख्श दे, उसने का खाना कहीं और है, इस वक्त को लेना ही है। बख्शने की बात नहीं है, ये उजरत है मैं इसको बख्श दूंगा, तो मैं जिससे कश्ती लाया उसको क्या दूंगा, भाई सबकी तो अपनी नहीं है ना, वो किसी से लेके आया है, अब मैं इसको बख्श दूं तो फिर उसको क्या दूंगा जिसे कश्ती लेके आया हूँ, लाया है मेरे पास हो तभी तो मैं इसको दूंगा, मैं बख्शूंगा नहीं जब तक देगा नहीं, नहीं देगा पकड़े रहूंगा, जाने नहीं दूंगा। तवज्जो कर रहे हैं, यह है मसला, अब जरूरत है कि उसके पास जाइए जिसकी गलती है, ए भाई ये पैसा नहीं दे रहा है तो इसे बख्श दे, ताकि यदि बख्श दे तो कहेगा हाँ ठीक है, एक बात है इसके पास है कि नहीं है, अगर इसके पास नहीं है तब तो मैं बख्शूंगा, और अगर है तो इसने जान के नहीं देना चाहता तवज्जो कर रहे हैं, तब मैं नहीं बख्शूंगा। तवज्जो कर रहे हैं, यही मसला है, सब करके ले आए और है भी अल्लाह ने दिया है दिल में तुम्हारे, तवज्जो रहे, कुव्वत भी है और उसके बाद आले मोहम्मद भी पेश किया है, अब मोहब्बत है और जान के नहीं करता है, तवज्जो रहे, नहीं करता है, अब माफी नहीं है, अब समझे ना, दो साइड देखते हैं, इधर कमी हुई इम्तिहान में तो गश्मार की जरूरत पड़ी तो शिबात आ गई साथ में, तवज्जो किया आपने, और उधर है मगर मोहब्बत नहीं है तो उधर माफी नहीं है अल्लाह की तरफ से। हम तो लोग पूछते हैं क्या बात है कि जब कहते हैं कि कम अमल होगा तो शिफात हो जाएगी, भाई आप लोगों ने दुरुस्त कर लिया कि शिफात है, लेकिन वो बेचारा कि जिसने सब कुछ किया मगर मोहब्बत नहीं किया था तो क्या वहां पर भी नहीं चलेगी, क्या अल्लाह की नहीं चलेगी, अरे भाई क्यों नहीं चलेगी, अल्लाह तो सबसे बुजुर्ग है, उसी के ताबे हैं आले मोहम्मद, तवज्जो रहे, हाँ शिफात का हक दिया अल्लाह ने तो उन्होंने शिफात किया, अब ये आगे बढ़ गया और इसके लिए अल्लाह के हाथ में है, अब आले मोहम्मद के हाथ में नहीं है, तवज्जो रहे, इसके लिए अल्लाह के हाथ में है, अल्लाह पूछेगा कि तेरे पास है कि नहीं वैसे ही, कि उजरत है कि नहीं है, अगर नहीं है तो मैं माफ करूंगा, और अगर है और जिद है तुझे कि नहीं दूंगा, तवज्जो रहे, तो फिर मैं माफ नहीं करूंगा, तो अल्लाह का मसला है मिल्लत से उम्मत से आले मोहम्मद यानी बोलने वाले हैं, तवज्जो करो मैं क्या कहता हूँ, तो यही फर्क है दो गिरोहों में, एक वो है जो मोहब्बत रख के कम लेके जाता है तो उसका रास्ता है आले मोहम्मद से, लिहाजा के बात कर रहे हैं पहुंचवाए दे रहे हैं, और एक वो है जो सब रखता है मगर मोहब्बत नहीं करके जाता तो उसका रास्ता है अल्लाह से डायरेक्ट, और तुम तो डायरेक्ट वाले हो, तुम डायरेक्ट वाले हो,
अब ना पूछना कि जिसे ना दाएं देखना ना बाएं देखना, और खाली या अल्लाह तेरा रहम चले, या अल्लाह तू ही है, अब बुला लो तुम और नजात पा जाओ अल्लाह के जरिए से। अब अल्लाह कहेगा नहीं, जो हमने दी थी सलाहियत उसको तुमने इस्तेमाल नहीं किया, तुमने मोहब्बत नहीं अख्तियार की, हमारा खाली मोहब्बत नहीं अख्तियार की। अब और आगे बढ़ता जाऊं कहिए तो मोहब्बत नहीं करना, हम तराया भी नहीं देंगे, पार हुए जा रहे हैं, और ज्यादा अजबात करोगे तो हम कश्ती में खेती कर देंगे। जो है अरे भाई किस लिए किराया दो खेत क्यों दिए दे रहे हो, कैसे की खराब करना है, किराए को मांग रहा है, तो आप क्या करेगा मालिक बताइए, क्या करेगा मालिक? मालिक ये कहेगा कि एक तो किराया भी नहीं दिया, दूसरा खेत भी कर दिया तुमने, तुमने हिदता भी कर दी, तवज्जो कर रहे हैं, एक तो तुमने उजरत भी नहीं दिया और उसके बाद उजरत के अलावा जिहाद भी करना शुरू कर दिया। सलाम बोले हम मना रहा देना है वो भी नहीं दे रहे हैं, उसके बाद कश्ती भी बिगाड़ दे रहे हैं, तब क्या करेगा मालिक? पहले तुमने हमारे वसाइल को बिगाड़ भी दिया और उजरत भी नहीं दे रहे हो, तो आपको डबल सजा देनी है, तवज्जो कर रहे हैं, आपको मिला रहा हूँ। अब कितने बावले हैं उसके बावजूद कहते हैं अरे कुछ भी हो सकता है, हो सकता है अल्लाह जो है गफूर रहीम है, ये चीज को बख्श दे, अरे कहां से बचेगा, तवज्जो कर रहे हैं, कैसे बचेगा? आप किसी साहिब माल की चीज को बिगाड़े और उसके बाद जाकर उससे कहे मुझे माफ कर दे, मेरे पास है दूंगा भी नहीं फिर भी माफ कर दे, तो कहेगा ना होता तो करता, समझ रहे अब है भी और उसके बाद तुमने तहल्लुवाव किया, अब तो हम माफ करने वाले नहीं हैं, समझ रहे क्या शराइत हैं माफी के, शराइत हैं मगफरत के, उस रूल के खिलाफ थोड़ी माफ कर देगा, ऐसे ही तुम जो चाहो करो और हम माफ कर देंगे, अरे कैसे माफ कर देगा? उसूल चाहिए, शर्त चाहिए, वो सारी चीजें पूरी होंगी तब हम माफ करेंगे। एक शर्त ये भी है जालिम ना हो, तवज्जो करें, एक शर्त ये भी है कि जालिम ना हो, एक शर्त ये भी है कि काफिर ना हो, एक शर्त ये भी है कि मुशरिक ना हो, एक शर्त ये भी है कि ये ऐसा हो कि फासिक ना हो, तवज्जो करें, सब सारे शराइत हैं, वहां कौन सी शर्त है जो पाई जा रही हो यजीद के अंदर, तवज्जो करें, सारे शराइत तो मौजूद ही है कि इसके माफ न किया जाए किसी भी तरीके से, उसके बाद भी कोई बदअकल मुसलमान लगे हुए हैं कि किसी तरीके से यजीद को भी धक्का दे दें और उसको भी लेके चले जाएं और लिखने भी लगे हैं जरा जारी हाँ मुलाहजा हो जाए, क्यों गए जिसने कहा इसलिए कि अल्लाह का मामला है यजीद से, अब वो तो हुआ तो हुआ, अब जाने दीजिए आप काहे को जाने दें, यजीद तो ऐसा था किससे पहले कितने थे सब उतरे कश्ती से, तवज्जो रहे, उतरते थे उजरत नहीं देते थे, तवज्जो रहे, तो उनको पकड़ा नहीं, कहा छोड़े देता हूँ आखिर में पकड़ूंगा, तवज्जो रहे, लेकिन इसको पकड़ लिया, कहा जाने नहीं दूंगा, अब जब कहीं पकड़ा तो हमको चीखने लगे क्यों पकड़ लिया, कहे इसलिए कि तुमको भी पकड़ना है, तवज्जो रहे, इसलिए तुमको भी पकड़ना है, ये तरफदारी क्यों हो रही है, इसलिए कि जैसे यजीद पकड़ा गया अब पीछे वाले भी पकड़े जाएंगे, तवज्जो रहे, लिहाजा इसलिए चाह रहा है कि कहीं ऐसा हो जाए कि हम धक्के लगा के इसे भी आगे कर ले जाए, कामयाबी दिला दे, अब कितना हवा माना करूं मैं इसको, आप अंदाजा लगाए कि आज रसालत अदा न करने पर अल्लाह बरहम है कि अगर तुम नहीं अजर रसालत अदा करोगे तो हम जन्नत तक पहुंचाने वाले नहीं हैं। सलावत करते हैं मोहम्मद बस खाली इतनी सी बात थी, करबला के मैदान में कुछ और नहीं था, अजर रसालत का मसला था, इसम दीन जो कबूल कर रहे हो वो जो फितरी तौर पर अल्लाह ने दिया है और जिसे तुम करना चाहते हो, अब इन दो दिनों में आपके सामने वो सारी बातें जो मैं लेके आया था आज के लिए और कल इंशाल्लाह और फिर अगले इंशाल्लाह आपके सामने शायद के ज़ैल में अर्ज करूंगा, लेकिन ये साफ है बिल्कुल वाज़े है कि अल्लाह ने ऐलान कर दिया कि अगर तुम अजर रिसालत नहीं अदा करोगे तो इस दीन पर चलने का हक नहीं रखते हो,
यानी अगर तुम चले भी हो तो एक भी काबिल कबूल नहीं है कि मानने, कोई हक नहीं है तुमको, तुम चल लिए हो तो चल लिए हो, तुम खुद जाया हुए हो। लेकिन ये है अजर रसालत और इसको हमने पहचानवाया, तुमसे एक एक का नाम लिया और बताया, मुख्तलिफ जगहों पर बताया, हर जगह पर पहचानवाया। कहीं ऐसा नहीं है कि हमने ना पहचानवाया हो, हमने ना बताया हो, हर जगह पहचानवाया, हर जगह बताया, ताकि भूलो नहीं। या रसूल अल्लाह, एक दफा हर आयत के रसूल अल्लाह यही करते थे कि जब आयत नाज़िल होती थी तो दस दस और पचास पचास दफा तफ़सीर बयान करते थे। एक ले आइए आज, एक दफा रसूल ने बयान किया है हर आयत में से, किसी एक को ले आइए कि पचास दफा तफ़सीर बयान की है, एक दफा बयान किया रसूल अल्लाह ने। अब उसके बाद एक ने दूसरे से कहा, दूसरे ने तीसरे से कहा, लेकिन जितनी फ़ज़ाइल आले मोहम्मद की रवायत है, जितनी फ़ज़ाइल आले मोहम्मद की आयत है, उनके सामने एक नहीं नालूम कितनी दफा उसकी तफसीर बयान की, कभी करके दिखाया, कभी उठा के दिखाया, यार अल्लाह क्या कर रहे हैं आप जो है। एक बार आयत नाज़िल हुई अकीम उस्सलात, तो ऐसी दफा बयान कीजिए कि कितनी अहमियत है। आप उस ज़कात, तो ऐसी दफा बयान कीजिए कितनी अहमियत है। ऐसी दफा बयान किया, अब उसका बता दिया कि ऐसे ही करते रहो, लेकिन वैसे ही जैसे बता दिया इनको वैसे ही कह देता इनके लिए भी कि एक दफा आए तो तुरी इन नमाजोल्ला हमने मजमे से निकाल के अलग चादर के अंदर रख के और फिर बता दिया कि इन नमाजोल्ला ये हैं, अल्लाह ने जिनका इरादा किया है यही चार हैं जो मेरे साथ हैं, इसके अलावा कोई नहीं है। अरे यहाँ बता दिया था, आगे बताने की जरूरत नहीं थी, मगर जब फिर आया मुबाहला का वक्त तो फिर ही चार को लेकर चले जा रहे हैं। क्या जरूरत है, हमें पहचानवा आप पहचानवा चुके, अब जरूरत नहीं है पहचानवाने की, पहचानवा लेने दो, नहीं ये कल के कहेंगे आपका बड़ा कमजोर था, सलावत पढ़ो मोहम्मद अल्लाह। आप सोचे हैं कि कितनी अजीम है उजरत रसालत की, और क्यों करार दिया, तब नहीं मालूम क्यों करार दिया, एक दो वजह मैंने आपके सामने रखा, लेकिन उसके बाद सोचे आप, अब ये अल्लाह जाने और अल्लाह का रसूल जाने, लेकिन उसने भी अपनी मोहब्बत का इजहार इनसे पहले कर दिया था, तब उसने कहा कि अजर रिसालत में भी यही मोहब्बत ले ली जाए। लिहाजा ये है मसला कि हम भी जिससे मोहब्बत करते हैं तुम भी उसी से मोहब्बत करते चले आओ, तो हमने जो दिया है उसका तुमको हक है इस्तेमाल करने का, हमने जो दिया है उसको तुम अब इस्तेमाल में लाओ। लेकिन हमने जिससे मोहब्बत की, अगर तुम उससे मोहब्बत नहीं किए, तवज्जो है, यानी हर चीज अजर रिसालत पहले पहचान ले। रिसालत क्या है, बस खत्म कर रहा हूँ, रिसालत क्या है, रसूल क्या है, मां मोहम्मद इल्ला रसूल, मोहम्मद कुछ भी नहीं है रसूल है, और ये मोहम्मद से उजरत नहीं जा रही है, तो अजर रिसालत किस पर मिलेगी, रसूल की रसालत पर मिलेगी, है कि नहीं है। अब उसके बाद अल्लाह जो है क्यों ले रहा है रसालत, क्यों मांग रसालत का अजर मांग रहा है, रसालत क्या है, मोहम्मद है सिर्फ रसूल, तो मोहम्मद तब से है, कोई चीज खल्क नहीं हुई तब से मोहम्मद है, तो तब जो जो चीज पैदा होगी वो तुफैले रसूल में पैदा होगी, है कि नहीं है। अगर तुफैले रसूल में पैदा होगी तब रसूल ही का है कि नहीं है, समझ रहे, तब उस वक्त तक उस चीज पर तसर्रुफ नहीं कर सकते हो जब तक कि तुम रसूल की उजरत ना दे दो, हर चीज आ गई। इसीलिए उसने कहा, जब जिब्रील ने पूछा कि ये कौन लोग है और तारुफ कराया, शबे जुमा थी, तारुफ के बाद उसने दफा कहा सुनो ये वो है कि इनकी मोहब्बत में हमने खल किया है, क्या पैदा किया, माँ खलक तो समाम बनिया वाला हर दम मत ही जा, हमने ना आसमान खल किए ना जमीन खल किए, तवज्जो कर रहे हैं, नई चांद बनाए, नई सितारे बनाए, नई कायनात के जर्रात बनाए, मगर भी मोहब्बत है, मगर इन्हीं की मोहब्बत में बनाया है, यानी मोहब्बत में आसमान बना रहा है, मोहब्बत में जमीन बना रहा है। या अल्लाह, अब कुछ नहीं मिला तुझे, ये आसमान बनाने की क्या जरूरत थी, जमीन बनाने की क्या जरूरत थी, और क्यों बना रहा है, मोहब्बत में कह तो रहा हूँ, मोहब्बत में बना रहा हूँ, सबके मानी है कि मोहब्बत की धार का तरीका दिखा रहा है। क्या अगर मोहब्बत हो तो तुम कैसे इधार करोगे, देखो उसको मोहब्बत है इनसे, इनकी मोहब्बत में आसमान बनाई दे रहा हूँ, इनकी मोहब्बत में जमीन दिखाई दे रहा हूँ, अल्लाह अकबर, अल्लाह मोहब्बत आले मोहम्मद ने आसमान बनाए जमीन बनाए तो कोई एतराज की बात नहीं है, और हम मोहब्बत हुसैन ने इमाम बड़ा बना दे, हुसैन ने अदाकारी करने लगे, मोहब्बत हुसैन ने तहरुक बांटने लगे,
खाने में वो भी फायदा तुम्हारी तरफ है, अल्लाह की तरफ नहीं है। तो जवाब इतराज होता जा रहा है, हमारे कुछ नहीं की फितरत से सीख लिया होता। मोहब्बत से उसकी फिक्र से आगाही पैदा करते कुछ सीख लेते, उसने सलीका मोहब्बत दिया है, उसमें बिगाड़ा नहीं बनाया है। तवज्जो है, जब किसी से मोहब्बत हो तो उसके लिए बनाया जाता है, तवज्जो है, बिगाड़ा नहीं जाता है, उसने बनाया। क्या बनाया? आत्मा बना दिया। किसके लिए बना दिया? तुम्हारे लिए। जमीन बना दिया किसके लिए? तुम्हारे लिए। मैंने कुछ हल्क नहीं किया, मा फलक लकुम मा फिस समावात वल अर्ज, मगर सब तुम्हारे लिए हल किया है। क्यों बना रहा है? कहीं की मोहब्बत में, तवज्जो है, तब जिनकी मोहब्बत में वो हल कर रहा है, ताकत नहीं कर रहा है, तुम्हारे लिए बना रहे हैं। अरे अल्लाह, तू मोहब्बत में उनके हल कर रहा है और हमारे लिए क्या है? कहती हूँ की मोहब्बत में तो उनके बना रहा हूँ मगर फायदा तुझे दिलवा रहा हूँ। तवज्जो कीजिए, यानी मोहब्बत अहले बैत वो है कि उनकी अगर मोहब्बत करो तो पलट के अहले बैत तक जाने वाली नहीं है। मुझको फायदा पहुंचेगा, मुझको फायदा तू फायदा उठाएगा। आपने देखा ना, दीन पर चलते रहो, पलट के अल्लाह तक नहीं जाने वाला है, तुमको फायदा पहुंचने वाला है। मैं कैसे मिल रहा है? मालूम दिया कि जैसे अल्लाह ने अपने को अलग रखा है उम्मत से, वैसे अहले बैत को भी अलग रखा है उम्मत से। मोहब्बत में हल कर रहा है और दर्द दे रहा है, मोहब्बत में कमी नहीं बल्कि ज्यादती की जाती है। और ये सलीका और तरीका उलूहियत है कि जब किसी से मोहब्बत हो जाए तो दो चार इनाम और बट जाएं, दो चार चीजें और मिल जाएं, और फिर वो इनाम बांटने वाला ऐसा आसमान बना दो कि कयामत तक फायदा उठाते रहे, तवज्जो कर रहे हैं। ऐसी जमीन बना दो कि जब तक मैं ना बिगाड़ू, तवज्जो है, उस वक्त तक बिगाड़ेगा क्यों तू? अब बात फिर आ गई, बिगाड़ेगा क्यों तू? क्या बात ये है, जब किसी चीज का मिस यूज होने लगता है, तवज्जो है, तो फिर बिगाड़ना पड़ता है। हमने बनाया जमीन, हमने बनाया आसमान इनकी मोहब्बत में, लेकिन जब हमने देखा कि कयामत तक इनको हमने दराज दी रखी, मगर ये मुखालफत पर तुले हुए हैं, अब ये सही इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं। जिनकी मोहब्बत ने बनाया उसी से मुखालफत कर रहे हैं, तो क्या ही नहीं है? अब हमने ना कयामत क्यों आएगी? अगर तुम सही सुलूक रखते तो वो कयामत नहीं लाने वाला था। सही सुलूक न होने की वजह से क्या कैसे बनाया हूं, वैसे बिगाड़ना नहीं जानता हूँ। खरा भले मोहम्मद कि तुमने सही नहीं किया। अब रात समझिए आप, तो सब फना हो जाएगा। कहे बना हो जाएगा? बनाए तो था तुमने, अब क्यों फना कर रहा है? हम मिस यूज किया तुमने, हम नहीं रहने देंगे तुमको, फना कर देंगे, बचेगा कौन सा? या बता बचो रब का जल जलाओ ले वाले कराम फिर अल्लाह का चेहरा, या अल्लाह तुमको खाई अकेला, अब बता दे अपना चेहरा खाली क्यों बता रहा है? क्या तुमने यही तो नहीं समझा? चेहरा के मानी पूछो रसूल से, तो रसूल बताएगा कि चेहरा से मरा अली इब्न अबी तालिब है। तवज्जो है, तब फना कौन? तवज्जो करे, फना कौन? पूरी कायनात फना है, बका किसको? मोहम्मद वाले मोहम्मद को। या अल्लाह, तूने इनको क्यों बाकी रखा? क्या तुझे पता नहीं है कि यहाँ बनाया था? तवज्जो है, जैसे यहाँ बनाया था वैसे ही वहां भी बनाया था। तवज्जो करो, मैं जहां ले चलना चाहता हूँ, जैसे मैंने यहाँ बनाया था इनकी मोहब्बत में, वैसे ही वहां बनाया था इनकी मोहब्बत में। अब खिला तो देखे, जो यहाँ पर हो गया और इनसे दुश्मनी की उनको वहां भेजूंगा, और जिनसे दोस्ती की उनको वहां भेजूंगा। अब जब तक वो रहेंगे ये भी जन्नत में रहेंगे। जो ये कहता है कि हयाती व ममाता ममाती, मेरी तरह जिंदा रहे और मेरे जैसा मरे, और वो मेरे साथ जन्नत में रहे। जो जन्नत ऐसी जगह है, अजमिन जन्नत अजन है कि जहां पर मैं हमेशा हमेशा रहूंगा। फल यत वल अली जन्म औलादे,
तो उसे चाहिए कि अली और उनकी औलाद से मोहब्बत करे। यार आप भी अजीब हैं। अरे कहिए उसको चाहिए कि मुझे मोहब्बत करे। तो जो कहता है कि मेरी जिंदगी ले ले, मेरी मौत ले ले, तो इसमें क्या है भाई? मेरी जिंदगी, मेरी मौत, मेरी चीज लेना चाहता है तो मुझसे मोहब्बत करे। नहीं, रसूल ये नहीं कह रहे हैं, मेरी जिंदगी ले ले, मेरी मोहब्बत करे, मेरी जिंदगी ले ले, मेरी मौत ले ले, मेरे घर जन्नत में रहे। मोहब्बत किसी करेगा? अली की करे, उनके औलाद की करे। अरे रसूलुल्लाह, आप अपनी मांगिए, अली की क्यों मांग रहे हैं? समझ रहे हैं? तुझे मालूम नहीं है बचने वाला कौन है? समझ रहे यानी बचूंगा मैं भी, लेकिन मैं भी दे नहीं सकता जब तक अली से तवज्जो ना करेगा। अब देखिए आप, शायद यही मसला है कि नबी सिर्फ खड़ा है, देख रहा है, और अली सिरात पर से गुजरवा रहा है। समझ कीजिए आप, अब कोई और नहीं बढ़ रहा, बढ़ के दामन पकड़ो या रसूलल्लाह, हमको भी पार करवा दीजिए। और रसूलल्लाह करवा दे, सारी हदीसें ये बताती हैं, नबी खड़े देखेंगे और अली गुजारेंगे, इशारा होगा इसको इधर, इसको इधर। तब अली क्यों कर रहे हैं? या रसूलल्लाह हाथ करवा दीजिए। कहेंगे आप वहां जो कुछ था हमारा कितना करवाया वहां। अब यहाँ मेरे हक में नहीं, इसके हक में है। मोहम्मद वाला ये है मोहब्बत अहले बैत। अब अगर कोई दुनिया से उठ जाए और उसके पास मोहब्बत हो तो उसके हर आमाल की सिरा आले मोहम्मद के अमल से मिल जाता है। अब फिर वो अल्लाह के यहाँ मकबूल हो जाता है। इसलिए का मन माता अला हुब्बे आले मोहम्मद माता शहीदा, यानी वो जिंदा मर गया, वो मशहूद मर गया, और वो देखता हुआ मर गया, वो मुशाहिदा करता हुआ मर गया। इस बात को भी जानता है, कैसे न जाने। पर एक बात आई थी, कल इंशाल्लाह बयान करूंगा। अब आप अजमत देखें, जिसके दिल में ये अजमत जागुदी हुई, वो अगर माहौल हालात के एतबार से खराबी में भी मुब्तला हो गया, एक मरतबा फिर जहन जो है उसका पलटा, और फिर उसके बाद राह रात पर आया। एक नहीं सैकड़ों मिसाल हैं, और दिनों रात आपके साथ भी होता रहता है। जब जब दिल में आपके मोहब्बत लबरेज होती है तो उस वक्त नेकी पैदा होती है। आज तक कोई एक बंदा ले आइए आप जो ये कहे कि मैं मुहिब्बे अहले बैत हूं, लेकिन जब मैं दिल में मोहब्बत मेरे जागुनी हुई और मेरे दिल में उल्फत का एक मरतबा डंका बजा, यानी मैं भी मुतवज्जे हुआ कि इस वक्त हुसैन की मोहब्बत आ रही है, तो उसने जाके किसी का कत्ल कर दिया हो, आप बताइए, उसने जाके किसी का माल लूट लिया हो, बताइए, कहीं आता है? नहीं। जब मोहब्बत पे हुसैन आती है तो जो जाता है क्या करता है? नवा पढ़ लिया जाए, मातम कर लिया जाए, चाहे वो करता है, क्या जरूरत है? ज्यादा पढ़ ली जाए, और ज्यादा कैसे में पढ़ो ताकि हमारे को इल्जाम न लगाए। जब ज्यादा पढ़ो तो दोनों नमाज पढ़ो, तवज्जो है। क्यों? इसलिए कि जानते रहे कि हुसैन तरफ अल्लाह से है। तवज्जो कर रहे हैं आप, ये क्यों पैदा हुआ? इसलिए कि मोहम्मद वाले मोहम्मद की मोहब्बत खैर मुसलसल है, तवज्जो रहे, और वो खैर की तरफ ले जाती है। लेकिन जब आप मुल्तफिक नहीं होते, मुतवज्जे नहीं होते, मोहब्बत की तरफ नहीं होते, उस वक्त गुनाह भी सरदर्द हो जाता है। और उसका बेहतरीन नुस्खा यह है कि जब जब देखे आप मोहब्बत याद आती है तो गुनहगार गुनाह से भी पीछे आ जाता है। अरे हम उनके चाहने वाले हैं, हम ऐसा क्यों कर रहे हैं, हमें नहीं करना चाहिए, जब कर रहे हैं। तो ये है इसके मिसाल शवाहिद तारीख ही से किए जाएंगे कि आप ढूंढे और समझे कि कौन से लोग हैं। उसके बाद भी आप ये कहते हैं कि मोहब्बत आले मोहम्मद क्या फायदा देगी, मैं इस दुनिया में किरदार संवार रही है, इस दुनिया में तुम्हें बना रही है, उस आखिरत में जन्नत ले जा रही है, अब क्या चाहोगे? अजर रसालत बन के आई है। ये है मोहम्मद वाले मोहम्मद। यही वजह थी कि इमाम आली मकाम जो खड़े हुए थे तो ये जुमला पेश किए थे कबल उसके कि हमला फरमाए था कि देख ले आप फरमाया मन अरफनी फगर अरफ, जिसने मुझे पहचान लिया है वो पहचान लिया, जो नहीं पहचाना पहचान ले। मैं मोहम्मद अरबी का बेटा हूँ, मैं अली का दिल बंद हूँ, मैं फातिमा का जिगर हूँ, काहे की क्या जरूरत थी? ये कहते मैं लड़ने आया हूँ और यही शुरू कर देते, तुमने बाप को कत्ल कर दिया, तुमने हमारे भतीजे को कत्ल कर दिया, तुमने अली अकबर के सीने पे बख्शी मार दी। लेकिन नहीं, पहले ये फरमाया क्यों? क्या शायद अब भी कोई ऐसा गुनहगार हो कि जिसके दिल में मेरी मोहब्बत आ जाए और मुझे पहचान ले
मेरी फजीलत को जान जाए या फजीलत आएगी दिल में, मोहब्बत आएगी दिल में, तब भी रहरात की तरफ पलट आए। अल्लाह अकबर, कितना बड़ा कलेजा है उतरन था कि इसके बाद भी रहरात पर लाना चाहते हैं, पलट आए मेरी तरफ और मेरी जानिब चला आए। परवीजान गुलामी, आप अंदाजा करें कि ये मोहब्बत के तकाजे हैं। अरे ये तो हुसैन थे, हुसैन के घर के बच्चों की कैफियत ये है कि अगर आवाज बुलंद हो जाए और दिल में उनकी मोहब्बत आ जाए तो सही रास्ते पे आ जाते हैं। क्या हो रही है शाहिर, जैसे ही सकीना की आवाज कान में गई, एक मरतबा हुर पीछे हटने लगा, आगे बढ़ने लगा। भाई ने पूछा और भतीजे ने पूछा, क्या बात है? पकड़ के हाथ ले गया, ये नहीं बताया चल हुसैन को देख ले, बल्कि हाथ पकड़ के ले गया, कही आवाज सुन रहा है? अल्लाह अकबर, सकीना की आवाज कितनी अजीम आवाज है। एक आवाज ने एक सलाए अना तक ने बदल दिया तकदीर को। आप अंदाजा लगाएं, मुकद्दर बदल गया होगा। अल्लाह अकबर, शायद यही वजह है कि मेरी बीवी करबला से लेके कूबे तक और कूबे से लेके शाम तक, शाम से लेके तहखाने तक अलातश के नारे को नहीं छोड़ा। क्यों? इसलिए शायद कोई ऐसा हो कि अब ये आवाज सुनकर के बदल जाए। अभी जो लिखा मिलता है कि सकीना जब भी कहीं काफिला रुकता था तो बेचारी एक मरतबा मुखात हो जाती थी, फूफी अम्मा क्या मैं पानी मांगू? मैं ऐसा सोचता रहता हूँ कि बच्चे की फितरत यह है कि किसी से पूछता उठता नहीं है। बच्चा आगे बढ़ जाता है, चीज देखता है तो ये सकीना पूछती क्यों थी बार बार। मेरा दिल कहता है कि शायद ये बजा रही हो, मेरा दिल ये कहता है कि शायद ये बजा रही हो कि ज़ैनब की भी मर्जी ले ले सकीना, ताकि दुनिया जाने कि सकीना की आवाज में तरह ज़ैनब, तरह सकीना की आवाज नहीं है बल्कि ज़ैनब की भी आवाज शामिल है और मजलूमियत उभर के आ जाए। बाकी तो पानी मांगती रही, गैर खाने में मांगती रही। लिखा रवायत में, शबे जुमा है, 5 मिनट आपका वक्त लेता हूँ। रवायत में लिखा है कि सकीना का यह आलम था कि जब शब की तारीखी हो तब भी आवाज लगाती थी अल्लाह तक, दिन रोज हो रोज रोशन की तरह तब भी आवाज लगाती थी अल्लाह तक। जाने वाला गुजर रहा था, एक मरतबा आवाज आई, अल्लाह तक ठहर गया। ये 14 महीने तय खाने में आवाज लगती रही। ठहरा, ठहरने के बाद मुतवज्जे हुआ एक मरतबा कि कोई बच्ची है जो प्यास प्यास कर रही है, प्यासी है। एक मरतबा ठहरा, पीछे पलटा कि अब हो सके तो इसे पानी पिलाऊं, इसे मैं पिलाऊं, लेकिन फिर खड़ा हो गया। जैसे ही आवाज सुनी सकीना के साथ चंद बच्चों की, दिल कांप गया। अल्लाह अकबर, एक बच्ची नहीं है, इस कारखाने के अंदर चंद बच्चे हैं। बाबीदाने गिरानी, और जब बच्चे रोने लगे तो माए कहने लगी, खामोश हो जाओ बच्चों, ये शाम है, कोई तुम्हारी आवाज तो लभ न कहेगा। बच्चे नहीं ये सुना, कलेजा फिरने लगा, गंदा क्या मैं पानी भी नहीं दे सकता। और पिछले पैर पलटा, बाबीदाने गिरानी पलटा, घर में आया, अपनी दौड़ा जगह देख, इस कैद खाने में रहने वाले कैदी अजीब प्यासे हैं, अजीब भूखे हैं, न इनको जिदा है न इनको दाना है। तो ये नजर जो दिलाती है शबे जुमा में, ये नजर के मुस्तहक इस पूरे शाम में ये कैद खाने वाले हैं। निगाह कैसे तुम्हें पता? आवाज से दिल खराश है, कलेजा फट जाता है। चल तुझे सुनाऊंगा, चल तुझे सुनाऊंगा। खाना हमारा हुआ, एक मरतबा नजर दिया, नजर करने के बाद उसको मुअज्जमा ने अपने सर के ऊपर रखा, खानपोर से ढका और लेके चली आगे आगे अब्दुल्ला, पीछे पीछे बीवी। जब दरवाजा पर पहुंचा तो एक मरतबा आवाज दिया कि कौन है इस कैद खाने में, दरवाजा खोल दे। लेकिन अजीजो बाहर से बंद था, अंदर से नहीं बंद था। रोने वाले रोते रहे कि हम कैदी हैं, हम लाचार हैं, हम बेकस हैं, आए जाने वाले राही तो सुन ले हमारी मजलूमी। अजीजो एक मरतबा राही आगे बढ़ा, एक दरोगा खड़ा था, क्या इसका कुब्र खोल सकता है? ने पूछा, क्यों? क्या इसलिए ये बड़े भूखे लग रहे हैं, बड़े प्यासे लग रहे हैं, देख रहे रो रहे हैं, कैसी आवाज बुलंद कर रहे हैं, अगर तू खोल दे
तब मैं ये दाना पका दूं, ये पानी दे दूं। अल्लाह मोहम्मद पर रहम आया। दरोगा ने खोला दरवाजा, जैसे ही खोला अब्दुल्ला ने देखा कि एक जवान है जो सर झुकाए है, गले में कफ है, हाथों में हथकड़ी है, उसने यूसुफ है, बैठा हुआ है। देखा औरत से कहा, बाकी औरतें हैं तू आगे बढ़ जा। औरत आगे कदम रखी, उसने देखा एक बीवी है, उसकी गोद में एक बच्ची बैठी है, वो रोती है, बीवी बहलाती है और तमाम औरतें गिर्द किए बैठी हैं, बच्चे उनके गोद में बैठे हैं। आंखों के इशारे से पूछा, इस काबले का काबला सवार कौन है? किसी बीवी ने इशारा किया, जनाब औलिया की तरफ आगे बढ़ी, अपने सर से हाथ उतारा और एक मरतबा कान को हटाया। बच्चे नजदीक आ गए, जनाब ने हाथ लगा दिया, बच्चों हाथ न लगाना, ए बीवी ये बताओ खाना कैसा है? कहीं ऐसा नहीं है कि ये खाना जो है वो सड़ता हो। बड़े कहना था, बीवी बताओ ये खाना कैसा है? मर्दमा ठहर गई, तब कड़क में आ गई, बीवी आप जानती नहीं, आप कैद खाने में हैं, आप कैदी हैं, आपको क्या पता दुनिया के हालात, आप नहीं जानती हैं, पता नहीं कहाँ से आई हैं, तुर्को दहलम की कैदी हैं, ये कौन है? बीवी आपने मोहम्मद का नाम सुना है? मेरा रसूल था। बजा सुना, दहलम ने सर झुका लिया, मदीना याद आया। एक मर्दा कहा, मर्दमा वो पहचानती हूँ, आगे बढ़ जाओ, क्या बीवी जब जानती हो तो नाम सुना होगा, उनकी एक ही बेटी है जिसका नाम फातिमा था, कहलाती थी मेरी, बीवी दुनिया से चली गई, अल्लाह जालिमों ने जीने न दिया, उसके ऊपर मसाए खा दिए, जवानी में दुनिया से चली गई। बीवी जानती हो जैनब की आंखों से आंसू टप टप गिरने लगे, आगे बोल दे चले जा मथा। उसके बाद फिर कहने लगी, बीवी दो शहजादे थे, दो शहजादियां थी उनकी, एक मेरा आका हसन शहजादा जालिमों ने शहीद कर दिया, और मेरी शहजादी जैनब उम्मे कुलथूम दोनों मदीने में है, और मेरा शहजादा हुसैन एक बार भी बचा है, खुदा उसे सलामत रखे। बीवी उसी हुसैन की सलामती की मैं ये नजर दिलाती हूँ, क्यों? इसलिए जो मुझे बचपन ने हकीम ने जवाब दे दिया था, मेरा वादा लेके गया, एक मरतबा नाना हुसैन के रसूल आर्मी ने कहा, हुसैन इसके सर पे हाथ रख दो, जैसे शहजादे ने मेरे सर पे हाथ रखा है, आज तक मरीब नहीं हुई हूँ, मैं अपने आका की सलामती के लिए नजर दिलाती हूँ, मैं खुद खा सकती हूँ, लेकिन भूलती हूँ कि कोई मुस्ताक खाए तो मेरा आका खुश हो जाएगा। बीवी सुना आपने, जैनब ने एक मरतबा अपने चेहरे को ऊपर किया, आवाज दिया, बीवी अगर पहचान सको तो पहचानो, मैं जैनब हूँ, वो मैं कुछ है, वो रबाब है, वो फेरू साजीन है, अब हुसैन की सलामती की नजर दिला रहा। अरे हुसैन को 3 दिन के भूखे प्यासे कत्ल कर दिया गया, ये हुसैन की बच्ची सकीना है, सुनना था। एक मरतबा ताब लाया, जमीन पर गिरी, लखा गई, उसके बाद उठी, बाहर निकली अब्दुल्ला, आलम का दफ्तर लुट गया। अरे हले हरम कैद खा रहे थे, ये फेरू साजीन है, पर देखना था, अब्दुल्ला कदम पर गिरा, आवाज दिया था, खताएं माफ हो जाए, ये हकीर और फकीर पहचान न सका। ख्याल मंदिर का गलत وبنيها وصلى المختار أن تصلي على محمد وعلى محمد وعلى إلى تمام مؤمنين مؤمنات تمام مقاصد صلى الله عليه وسلم أعوذ نهاني كبيرا صغيرا من بعد لها النيكا مالك التوفيق من بعد لها اس مختصر کے بعد اس کی قبول فرما بر الہ جہاں جہاں کائنات محبان علی حمد ان کو عز و امان میں رکھ بار الہ جتنے مریض ان کو شفا عطا فرما بار الہ جو محرومین یہاں سوڑ گئے ان کو جوار معصومین میں جگہ عطا فرما خصوصاً جن محرومہ کی ایک آدم کو جوار معصومین میں جگہ عطا فرما بار الہ تمام علماء عالم صاحب علیہ السلام پر محفوظ رکھ بار الہ امام کے ظہور جلد از جلد فرما اللهم تقبل من الدعاء برحمت محمد وآله الطاهرين ما تم حسين يا حسين يا حسين يا حسين يا حسين يا حسين